Hello friends, and welcome back to my channel MechZone. And the first thing that I would like to say is I would like to apologize for not bringing any videos related to Gate in the past 15 to 20 days, and I'm really very sorry for it. But trust me guys, I have been planning a lot for you all for RRBJEE 2019. बहुत अच्छी vacancies आई हैं, तो उसका पूरा course structure, उसके पूरे lectures का structure, जैसा कि आपको पता है हमारे channel में बहुत कम लोग हैं काम करने वाले. एक मैं मेजॉरिटी पे काम करता हूँ और मेरे एक दो फ्रेंड्स और हैं जो सजेशंस देते हैं, जो कुछ मटेरियल प्रोवाइड कराते हैं, बाकी काम पूरा मैं ही करता हूँ. इसलिए थोड़ा सा देर हो जाती है, लेकिन देर आए दुरुस्त आए. यहाँ पर हम लोग टॉपिक पर बात करने वाले हैं रिविजन प्लानर की, किस तरीके से आपको अपना रिविजन प्लान करना है और हमारे क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होने वाले हैं. एंड वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट ऑल दोज थिंग्स इन दिस पर्टिकुलर वीडियो. And I definitely hope that this video will provide some useful information for you all for Gate 2019. And the things or the topics that will be discussed here will definitely be there in your paper. I am 90% sure because I have done this analysis from past 10 days and I have been looking on all those topics which are highly probable for Gate 2019. So, firstly, we will be discussing about the revision strategy, how the revision strategy should be carried forward, and then we'll be discussing about the important topics in different subjects. However, I have already uploaded the topics of FM and SOM, so we will not be discussing that. We will be discussing about the all other subjects. So, talking about the revision strategy and planner, ki revision hum kaise kare? To dekhiye, ab revision karne ka sabse acha tarika hai. Avoid, सबसे पहला जो हम पॉइंट डिस्कस करेंगे, अवॉइड पार्ट टेस्ट. यू शुड नॉट हैव एनी पार्ट टेस्ट और डू नॉट ट्राई टू अटेम्प्ट एनी सब्जेक्ट वाइज टेस्ट. अटेम्प्ट ओनली एंड ओनली फुल लेंथ टेस्ट. अटेम्प्ट ओनली फुल लेंथ टेस्ट. द रीजन वाई आई एम आस्किंग यू टू अटेम्प्ट फुल लेंथ टेस्ट इज बिकॉज हियर यू विल फाइंड द क्वेश्चंस फ्रॉम एवरी कॉर्नर ऑफ योर सिलेबस. एंड ट्रस्ट मी, द क्वेश्चंस व्हिच आर हियर आर मच इजी एज कंपेयर टू द पार्ट टेस्ट. बिकॉज जो हमारा पार्ट टेस्ट होता है उसमें काफी कठिन क्वेश्चंस भी आ जाते हैं, तो कई लोगों के नंबर कम आने लगते हैं, तो एक नेगेटिविटी डेवलप हो जाती है. लेकिन फुल लेंथ टेस्ट की अगर आप बात करें तो हमें अब एक हफ्ते में मिनिमम से बोल रहा हूं 4 फुल लेंथ टेस्ट हमें देने हैं. तो मान लीजिए ये हफ्ता तो चला ही गया, तो अगर अब कितने हफ्ते बचे हैं हमारे पास, ऑलमोस्ट 20 डेज बचे हैं या 21 डेज मान ले, तो 3 हफ्ते हैं. तो 3 हफ्ते के हिसाब से अगर हम देखें तो वी विल बी एबल टू डू 12 टेस्ट सिंसियरली. अगर 12 नहीं कर पा रहे तो कम से कम 10 तो हमें करने ही करने. अगर आपने 10 टेस्ट अटेम्प्ट कर लिए तो आप ये मान के चलिए कि अब इसका रिविजन कैसे करना है. तो वेन यू हैव अटेम्प्टेड 10 टेस्ट, ट्रस्ट मी, फॉर एग्जाम्पल इफ 1 टेस्ट ऑन मंडे, देन वेंसडे, देन फ्राइडे, ऑलराइट, देन 1 ऑन सैटरडे. सो दिस is the schedule that you should follow. When you have attempted 1 test on Monday, then what you should do, for example, if there were 65 questions and you were able to do only 30, and 30 you were able to do correctly, now the 35 questions that were remaining, try to solve those 35 questions as soon as possible and revise the entire syllabus through short notes. Alright, revise the entire syllabus through short notes. And I have been preparing the mini mechanical masala which will be available from the next session. Definitely for those who will be going for Gate 2020, they will get this material. And I have almost prepared it, but 2-3 subjects are still remaining and I'm working on it because I have to see the quality also. And 1 test on Wednesday, then on Friday, then on Saturday. So in a week you are attempting at least 4 tests. 4 tests to hum kam se kam kar hi rahe hain. Aur 4 tests ke baad kya karna hai hame? Cyclic revision. Iske baad hame kya karna hai? Cyclic revision. Pure notes utha kar nahi padne, sirf aur sirf kya karna hai? Test diya. Us test mein jo questions nahi ho paaye, sirf wahi questions lagayenge. Jo bahut tough questions aapko lag raha hai ekdam dimag ke upar ja raha hai, use chhod dijiye. Maan lijiye aise question hote hain 5 se 7 question hote hain. To main approx maan ke chal raha hu 25 questions aise honge jo aapko अब फिर से प्रैक्टिस करने पड़ेंगे. ऑलराइट, तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे कि उन 25 क्वेश्चंस को अच्छे से लगाएंगे, उनको रिवाइज करेंगे और फिर वेंसडे वाले टेस्ट को देने से पहले एक बार पूरे शॉर्ट नोट्स हम पढ़ के ही बैठेंगे. और अपने साथ ईमानदारी बरतनी है, यू हैव टू बी वेरी वेरी ऑनेस्ट. डू नॉट यूज एनी बुक और फर्रा फॉर्मूले और एनीथिंग. यू शुड हैव ओनली जस्ट 1 ब्लैंक A4 पेपर विद यू, अ पेन और अ पेंसिल एज यू लाइक. And use only the calculator in the test series, that is the virtual calculator. You should not use any calculator apart from the virtual one. So
यू शुड बी वेरी वेरी ऑनेस्ट. एंड फॉर एग्जाम्पल इवन इफ यू आर गेटिंग अराउंड 40 और 45, डोंट वरी बिकॉज दिस विल डेफिनेटली इंक्रीज. द मार्क्स विल बी डेफिनेटली इंक्रीज एंड इट मे गो अप टू 65 और इवन अप टू 70. आई हैव सीन पीपल स्कोरिंग 40 to 45 marks daily in the test, but when the final examination came, they just banged on and got 75. So it's not a, you know, hard and fast rule that if you're not scoring very well in your test series, that doesn't mean you cannot score very well in your final examination. So this is how you should do test and revision. And there are certain things that you should avoid. Avoid in the sense, do not try to even study any new topic. For example, if you're thinking to study robotics or mechatronics, just leave that. What you can do is you can have a look on the previous year questions only, and only previous year questions you should have a look at, and try to just go through the fundas which are used in those particular questions, and never try to have anything new. Alright, you should not do anything new. And for the revision, try to make a habit that you have to revise at least 5 subjects in 3 days through short notes. Alright, through short notes or handbooks or anything that you have. So, हमें 5 subjects हर तीसरे दिन में revise करना है, और उसके साथ test तो मैंने आपको बता दिया, कम से कम, not less than 10 tests. इससे कम तो हमें नहीं देने, और ये भी कौन से होने वाले हैं? These should be full length test. Alright, तो ये तो था हमारा revision plan और strategy, and no new topics. You should not study any new topics. This is my humble request. Do not study any new topics, alright? And for those who have left topics like quantitative aptitude, metrology, alright? All these smaller topics can be done in the last week. You can go for it in the last week, alright? And in the last week, don't try to make yourself overburdened or panic. Bahut zyada mat kariyega. जितना कूल रह सकते हैं उतना कूल रहिएगा. और मैं एक चीज और रिकमेंड करूंगा, कोई मूवी जरूर देखाइएगा 24 घंटे 48 घंटे पहले. गो एंड वॉच अ गुड मूवी और एनी मूवी लाइक फॉरेस्ट गंप एंड ऑल, अगर आपके पास हो तो वो देख लीजिएगा, थोड़ा मोटिवेशन मिल जाएगा, मूड अच्छा हो जाएगा. ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा अबाउट द रिविजन स्ट्रैटेजी एंड प्लानर, हाउ यू शुड प्लान योर टेस्ट एंड रिविजन. नाउ वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द सब्जेक्ट वाइज इंपॉर्टेंट टॉपिक्स. Now guys, first and the foremost thing that we are expecting is the use of R thermal in case of cylindrical. Alright, you may get a question in cylindrical spherical systems. Alright, what is the thermal conduction resistance in case of cylindrical and spherical systems? Then you will get a question on RC, that is the critical radius. Alright, that is the critical radius, and in that we are expecting that if the thickness is increased, which resistance will increase first or which will decrease, and after going beyond RC, which will increase and which will decrease. So this type of question we are expecting. Then we are also expecting some questions on calculation of NTU and effectiveness in case of fins, and alright, and we are also expecting in case of heat exchangers. Alright, in case of heat exchangers, then from conduction point of view, you can simple Fourier's law is very very simple. Usko to kya hi discuss kiya jaye, wo to normal aa bhi sakta hai. Iske alawa jo hum log ko, agar hum free and forced convection ki baat kare, to yahan pe McAdams equation, theek hai, McAdams equation par hum log expect kar rahe hain ki ek question aa sakta hai. Theek hai, McAdams equation aap log dhyan se dekh lijiyega. Fir aapka Prandtl number ke comparison se delta aur delta th, ye bhi aapko aa sakta hai, ye bhi cheeze aap ek bar dekh lijiyega. To matlab kul maine sirf itna hi dekha कि इतना मुझे बहुत इंपॉर्टेंट चीजें लग रही हैं, और ये डेफिनेटली आपके एग्जाम में यहां से पूछा जा सकता है. हाउएवर, ये सिर्फ मेरा एनालिसिस है, कोई 100% क्लैरिटी नहीं है कि इतना ही आएगा. लेकिन अगर ये उन लोगों के लिए जिन्होंने एचएमटी नहीं पढ़ा हो, तो कम से कम इन टॉपिक्स को वो जल्दी जल्दी से पढ़ लें, एटलीस्ट फॉर्मूला अच्छे से कर लें और इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस कर लें, तो उनकी नैया पार हो सकती है हीट एंड मास ट्रांसफर में. नेक्स्ट देखते हैं. देखिए भैया, थर्मोडायनेमिक्स, थर्मोडायनेमिक्स में एक क्वेश्चन जो मेरे जहन में सबसे पहले आया इज डब्ल्यू मैक्स का कैलकुलेशन. और ये फॉर्मूला आप याद रखें, एमसीपी टी माइनस टी नॉट एल एन टी बाय
टी नॉट। इस फॉर्मुले में मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि क्वेश्चन जरूर आने वाला है, ठीक है। टी नॉट क्या होता है? एम्बियंट टेम्परेचर, और टी क्या होता है? टेम्परेचर विच इज गिवन, ठीक है। तो ये एक जरूर क्वेश्चन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आएगा। उसके बाद हमारा यहाँ पर एक प्योर सब्सटेंसेज में से, प्योर सब्सटेंसेज में से एक क्वेश्चन यहाँ पर आ सकता है, जो कि है हमारा ये वाला, टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या होगा, ठीक है। मान लीजिए स्पेसिफिक वॉल्यूम दिया हुआ है, टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या होगा, एक इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। फिर आप लोगों की कैलकुलेट करने को आ सकती है गाउवी स्टोडुला थ्योरम, ठीक है। जीएसटी जो है हमारा गाउवी स्टोडुला थ्योरम, टी नॉट इंटू डेल्टा एस, जो इरिवर्सिबिलिटी होती है, ये आ सकता है आपका, ठीक है। फिर एक टाइप का क्वेश्चन हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दो स्ट्रीम्स वाला क्वेश्चन आ सकता है। स्ट्रीम्स एक है, उसको दूसरे से मिलाया तो बताइए व्हाट विल बी दी एंट्रोपी जनरेशन, ठीक है, एंट्रोपी जनरेशन। और एक हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं यहाँ पर एक टाइप का क्वेश्चन विच विल बी मैच द कॉलम, ठीक है, मैच द कॉलम। और मैच द कॉलम में कौन सा हो सकता है? मोस्ट प्रोबेबली ये होने वाला है आपका हमारी साइकिल्स के ऊपर, ठीक है, कि इस साइकिल में मान लीजिए ऑटो साइकिल की बात कर रहे हैं तो हीट एडिशन और हीट रिजेक्शन कैसे हो रहा है, और ठीक है ये हो गया हमारा। तो मोटे मोटे तौर पर कहूं तो ये मुझे यहां से समझ में आए। एक और है कीनान फंक्शन पे एच माइनस टी नॉट एस, ये हमारे कीनान फंक्शन से अवेलेबिलिटी चेंज के ऊपर हमारा एक क्वेश्चन आ सकता है। तो ये टॉपिक्स आप नॉर्मली कर लीजिएगा। बाकी हीट इंजन विंजन तो सबको याद होता है, केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट याद है, फर्स्ट लॉ सेकंड लॉ तो सबको याद है, ठीक है। तो यहां से आप इतना मिनिमम तो करके ही जाइएगा, ठीक है। मतलब अगर सबने पूरा कर लिया तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इन टॉपिक्स को एक बार थोड़ा सा और आप देख सकते हो। नेक्स्ट पावर प्लांट इंजीनियरिंग, पावर प्लांट की बात करें तो इस बार हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो हमारी रैंकाइन साइकिल है, रैंकाइन साइकिल पे बहुत सिंपल सा न्यूमेरिकल आएगा। रैंकाइन साइकिल पे जो बहुत सिंपल सा न्यूमेरिकल होगा वो आ सकता है यहाँ पर, मान लीजिए सुपर हीटिंग कर दिया, ठीक है, सुपर हीटिंग कर दिया, सब कूलिंग कर दिया, तो इसकी वजह से हमारी जो एफिशिएंसीज पे असर पड़ेगा साइकिल की, ये एक क्वेश्चन हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। और एक क्वेश्चन आएगा आपका कंप्रेसर से, ठीक है, कंप्रेसर से। देखिए ऑप्शनल है, कंप्रेसर दिया भी जा सकता है, कंप्रेसर नहीं भी दिया जा सकता है, क्योंकि न्यूली एडेड चीज है सिलेबस में, तो वी आर नॉट एक्सपेक्टिंग। और एक है आपका ब्राइटन की एफिशिएंसी, डायरेक्ट ब्राइटन एफिशिएंसी, ठीक है, इस पे आपका क्वेश्चन आने वाला है ईटा ऑफ ब्राइटन, ठीक है, ईटा ऑफ ब्राइटन। ये हो गया आपका पावर प्लांट पे, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आरएसी, तो आरएसी में आपका एक आएगा साइक्रोमेट्री पर, ठीक है, साइक्रोमेट्री पर वही प्रोसेस को पहचानना, सेंसिबल हीटिंग, सेंसिबल कूलिंग, उसके बाद ह्यूमिडिफिकेशन, डीह्यूमिडिफिकेशन, ये सब चीजें ग्राफ्स पर जो हमें बनानी होती है। दूसरा हम लोग देख रहे हैं कि जो हमारा स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी निकालने को आ सकता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी निकालने को आ सकता है, एक ही होगा। तो यहां से आप लोग, मैंने जो पढ़ाया एब्जॉन फॉर्मूला और उसके साथ दो फॉर्मूले जो और पढ़ाए थे, एब्जॉन के साथ एक आध फॉर्मूला था, उसको जरूर देख लीजिएगा। थर्ड वी आर एक्सपेक्टिंग अ क्वेश्चन ऑन द सीओपी ऑफ वीएआरएस, सीओपी ऑफ वीएआरएस, दैट इज वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम, दिस कैन ऑल्सो बी आस्क्ड। ऑलराइट, तो इतना ही जहां तक मैंने देखा, एनालिसिस किया, तो मुझे इतने ही टॉपिक्स इसमें समझ में आए। तो यहां से आप लोग इसका ध्यान से देख लीजिएगा कैसे सीओपी ऑफ वीएआरएस निकाला जाता है। और एक और लास्ट देख लेते हैं कि हमारा जो रेफ्रिजरेंट्स होते हैं, ठीक है, प्राइमरी रेफ्रिजरेंट होते हैं, सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट होते हैं, तो यहां पर मेनली आएगा आपका जो क्लोरीन फ्री वाला रेफ्रिजरेंट होता है, ठीक है, क्लोरीन फ्री रेफ्रिजरेंट, तो उसके उसको पहचानने के लिए आ सकता है। चार ऑप्शन दिया रहेगा कि इनमें से विच वन इज अ क्लोरीन फ्री, ठीक है, क्लोरीन फ्री वाला। ये इतना पोर्शन है, बस चार टॉपिक्स हैं छोटे छोटे से, ये आप लोग कोशिश करेगा कि कवर कर लीजिएगा। आईसी इंजन की बात करें तो एफिशिएंसी ऑफ ऑटो पर एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको, एक क्वेश्चन आ सकता है पीएम मीन इफेक्टिव प्रेशर पर, ठीक है, और ये डायग्रामेटिक होने वाला है आपका क्वेश्चन, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन हो सकता है आपका जो हम लोग कंपेयर करते हैं ना कि एफिशिएंसी ऑफ ऑटो ग्रेटर देन एफिशिएंसी ऑफ ड्यूअल, ठीक है, ग्रेटर देन एफिशिएंसी ऑफ डीजल, इनकी जो दो कंडीशंस होती हैं तो वो, और एक कंडीशन में आपकी एफिशिएंसी ऑफ डीजल इज ग्रेटर देन एफिशिएंसी ऑफ ड्यूअल इज ग्रेटर देन एफिशिएंसी ऑफ ऑटो, ठीक है, ये जरूर आप कर लीजिएगा।
ये क्वेश्चन आप जरूर कर लीजिएगा, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये जरूर आने वाला है। और ऑटो के साथ साथ एक बार आप लोग इस बार मतलब डुअल साइकिल कभी नहीं पूछा गया, डुअल साइकिल की एफिशिएंसी के ऊपर कभी भी न्यूमेरिकल नहीं आया। तो क्वेश्चन ये आ सकता है कि डुअल साइकिल कब आपकी ऑटो साइकिल बनेगी और डुअल साइकिल कब आपकी डीजल साइकिल बन जाएगी, बस इस पे यही क्वेश्चन। इस पे कैलकुलेशन नहीं आएगा लेकिन कंडीशंस पूछ ली जाएंगी कि कब ये हमारा ऑटो साइकिल बनेगा, व्हेन विल इट बी अ डुअल साइकिल, मतलब व्हेन अ डुअल साइकिल विल बी ऑटो साइकिल और व्हेन विल इट बी अ डीजल साइकिल। ऑलराइट, नेक्स्ट टॉकिंग अबाउट टोम, टोम में वी आर एक्सपेक्टिंग वन क्वेश्चंस ऑन डिग्री ऑफ फ्रीडम ऑफ कैम, ठीक है, कैम मैकेनिज्म की डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने को आ सकती है। तो यहां से आपका कैम भी कवर हो जाएगा और यहां से आपका डीओएफ भी कवर हो जाएगा। नेक्स्ट वी आर एक्सपेक्टिंग सन एंड प्लैनेट गियर, ठीक है, सन एंड प्लैनेट गियर में से जो हम लोग टेबल बनाते थे ना, आर्म लिखते थे फिर सन फिर प्लैनेट फिर गियर, इस तरीके से एक ये क्वेश्चन हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, छोटू सा क्वेश्चन आएगा। फिर एक आ सकता है आपका पाथ ऑफ अप्रोच एंड पाथ ऑफ रिसेस कैलकुलेट करने पर, ठीक है, एक पाथ ऑफ अप्रोच पाथ ऑफ रिसेस कैलकुलेट करने पर आ सकता है। फिर हम लोग एक बार ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस बार कि मोशन, ठीक है, ये मैच द कॉलम टाइप का होगा, एमटीसी टाइप का। सो इन कॉलम वन यू विल बी गिवन एग्जाम्पल, all right, and in the next column you will be given motion, so it can be completely constrained, successfully constrained, uncompletely constrained, so you have to match which one of the following matches the best. All right, and in fifth is Porter governor. All right, we are expecting to have Porter governor range of speed, calculation of range of speed in case of Porter governor. All right, Porter governor में range of speed निकालना। फिर यहां से हम लोग की vibrations की बात करें तो vibrations हम लोग बहुत ज्यादा expect नहीं कर सकते, वो इसलिए क्योंकि कुछ भी numerical आ सकता है। तो you will definitely find one numerical on spring mass system. All right, spring mass system, and you may also find one question on finding out the number of nodes. All right, यहाँ पर number of nodes भी आपका पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर mainly इतने ही topics मुझे लगे जो बहुत ज़्यादा important हैं और इनसे जो है आने की जो संभावना है, जो probability है, वो काफी ज़्यादा है। Next देखते हैं machine design. देखिए machine design में दो question मैं expect कर रहा हूँ जो आएंगे आपके very tough. ठीक है, जो आने वाले हैं वेरी टफ से टफ क्वेश्चंस आएंगे, जो नॉर्मली आधे से ज्यादा लोग देखकर छोड़ने वाले हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। ठीक है, तो हालांकि ये सच हो भी सकता है, सच नहीं भी हो सकता है, लेकिन ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इस बार ऐसा आने वाला है। लेकिन एक क्वेश्चन जो आएगा, मतलब ये जो दो टफ वाले होंगे, ये ऑलमोस्ट सोम और एमडी दोनों के बीच के क्वेश्चंस होंगे। फिर यहां पर एक बार आपसे ब्रेक्स की कंडीशन पे क्वेश्चन आ सकता है कि सेल्फ एनर्जाइजिंग कब होगा, सेल्फ लॉकिंग कब होगा, एक कंडीशन आपकी आ सकती है। दूसरा हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो एसएन कर्व में मेरा वो एसिम्प्टोटिक हो जाता है 10 की पावर 6 साइकिल्स पे, वो वाला कर्व एक बार आप लोग अच्छे से क्वेश्चन देख लीजिएगा। ठीक है, कुछ करते नहीं है उसमें, बस बीच में क्या होता है स्लोप, ये मान लीजिए ए है, ये बी है, ये सी है, तो स्लोप ऑफ ए बी बराबर स्लोप ऑफ बी सी कर देते हैं, वहां से हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, उसके अलावा अगर बात करें तो हमारा इसेंट्रिक लोडिंग वाला जो केस है, लेकिन वो बहुत लंबा हो जाता है, तो मे बी और मे बी नॉट, इसका मैं श्योरिटी नहीं ले सकता। तो हमारे जो जॉइंट्स होते हैं जिनमें हम लोग इसेंट्रिक लोडिंग पढ़ते हैं, ठीक है, इसेंट्रिक लोडिंग, तो एक क्वेश्चन इससे भी हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हालांकि ब्रेक्स वाला ये ज्यादा एक्सपेक्टेड है, एसएन कर्व वाला एक्सपेक्टेड है, और ये एक्सपेक्टेड जो मैंने आपको बताया सोम और एमडी का अमेलगमेशन यूज करके थोड़े टफ क्वेश्चंस दो नंबर के बनाए जा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं इंडस्ट्रियल में, तो इंडस्ट्रियल में सबसे पहले बात आती है एसपीटी रूल एंड ईडीडी रूल, इस पे क्वेश्चन जरूर कर लीजिएगा। फिर आपका आ सकता है कि वोगल्स अप्रोक्सीमेशन मेथड और नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल, दोनों से आंसर निकालिए उनका डिफरेंस कितना आएगा, ये क्वेश्चन मैं बहुत एक्सपेक्ट कर रहा हूं इस बार आने के लिए। और हम लोग देख सकते हैं कि हमारा लीनियर प्रोग्रामिंग पे क्वेश्चन आ सकता है, सिंपल मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम। ठीक है, इक्वेशंस दिए रहेंगे, ग्राफ बनाओ, कॉमन रीजन निकालो, कॉमन रीजन के बाद कोऑर्डिनेट्स देखो, और उसके बाद आप अपना मैक्सिमम फंक्शन, मतलब फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू निकाल लीजिए। तो यहां से ऑल्सो वी आर एक्सपेक्टिंग दीज थ्री टॉपिक्स, तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग जरूर करके जाइएगा। इसके अलावा अगर आप में हिम्मत बच जाती है तो थोड़ा बहुत आप एक क्वेश्चन जरूर देख के जाइएगा, टोटल फ्लोट, फ्री फ्लोट, इंडिपेंडेंट फ्लोट, कैलकुलेशन इसका जरूर देख लीजिएगा आप अपने पर्ट
और सीपीएम, ठीक है, पर्ट और सीपीएम में इसका कैलकुलेशन आप जरूर देख लीजिएगा, ट्रू टोटल फ्लोट, फ्री फ्लोट और इंडिपेंडेंट फ्लोट का। ऑलराइट, इतना मतलब हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये देखिए बहुत ज्यादा टॉपिक्स मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, बहुत कम कम टॉपिक्स हैं, लेकिन यही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। प्रोडक्शन की बात करें तो प्रोडक्शन तो अथाह सिलेबस है, तो सबसे पहले कास्टिंग की बात करें तो कास्टिंग के इस बार मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ डिफेक्ट्स, ठीक है, और उसका रेमेडी, डिफेक्ट्स और उसकी रेमेडी, और सेम हो सकता है वेल्डिंग के लिए, या तो एक क्वेश्चन कास्टिंग के लिए आएगा या तो वेल्डिंग के लिए आएगा मैच द कॉलम में, ठीक है, एक तरफ डिफेक्ट लिखा रहेगा एक तरफ उसकी रेमेडी, ये थोड़ा मतलब मीडियम क्वेश्चन, इसका लेवल मीडियम होने वाला है, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन वेल्डिंग में आपको देखने को जरूर मिल सकता है अबाउट द हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी निकालने के लिए, ठीक है, तो आप लोग याद रखिए हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी कैसे निकालते हैं, ठीक है, वो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा। तो जितनी हीट सप्लाइड करी, फिर हीट रिक्वायर्ड हुआ, फिर आपका हीट रिक्वायर्ड फॉर मेल्टिंग हो गया, ठीक है, तो ये सबसे कैसे हम लोग निकालते हैं अपनी एफिशिएंसी, आपको ये याद रखना पड़ेगा। तो कास्टिंग और वेल्डिंग में से बहुत टफ क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है, और कास्टिंग पे वैसे एक बार मैं सोच रहा था कि हो सकता है वही वाला क्वेश्चन आ जाए कि वॉल्यूम में कितनी कमी होती है, लेकिन ये नहीं आएगा नॉर्मली, आई एम एक्सपेक्टिंग इतना नहीं पूछेंगे। तो सेकंड वाला जो बात करें तो इस बार हम लोग देख सकते हैं, रोलिंग की बात करें सबसे पहले तो रोलिंग में हम लोग स्लिप पे क्वेश्चन देख सकते हैं, फॉरवर्ड स्लिप बैकवर्ड स्लिप, ठीक है, फॉरवर्ड स्लिप बैकवर्ड स्लिप कैलकुलेट करने को पूछा जा सकता है, नहीं तो आपका एक क्वेश्चन रोलिंग पर आ सकता है अबाउट द कैलकुलेशन ऑफ अल्फा, ठीक है, अल्फा इज इक्वल या कॉस अल्फा इज इक्वल टू 1 माइनस डेल्टा एच बाई डी, इस वाले फॉर्मूले पे वी आर एक्सपेक्टिंग टू सी वन क्वेश्चन इन रोलिंग, ठीक है। और बात करें इफ वी टॉक अबाउट, तो यहां पर अब फोर्जिंग, मतलब फोर्जिंग के बारे में आज सच कुछ बहुत ज्यादा आता नहीं, लेकिन हाँ एक टॉपिक है आपका पाउडर मेटलर्जी, तो पाउडर मेटलर्जी में वी आर एक्सपेक्टिंग दैट दे मे आस्क द स्टेप्स, ओके, विच स्टेप्स कम्स फर्स्ट, फर्स्ट क्या है, सबसे पहले पाउडर को प्रोडक्शन करना, फिर ब्लेंडिंग करना, कॉम्पैक्शन करना, सिंटरिंग करना, लास्ट में फिनिशिंग करना, सो वी कैन एक्सपेक्ट वन क्वेश्चन फ्रॉम दिस पर्टिकुलर एरिया। उसके अलावा आपका इस बार जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कॉट, मतलब जो शियर स्ट्रेन, रेट ऑफ शियर स्ट्रेन निकालना होता है, इस पर एक क्वेश्चन आपका आ सकता है, ठीक है, तो कॉट ऑफ फाई प्लस टेन ऑफ फाई माइनस अल्फा। उसके बाद वी कैन एक्सपेक्ट वन क्वेश्चन सरफेस रफनेस, एक होता है एच इज इक्वल टू एफ स्क्वायर अपॉन एट आर वाले से निकालते हैं, और एक बार क्या होता है एक दूसरे फॉर्मूले से, मतलब दो अलग अलग फॉर्मूले से हम लोग को निकालना है और दोनों में डिफरेंस बताना है कि कितनी डिफरेंस आई सरफेस रफनेस में, ठीक है, तो वी आर ऑल्सो एक्सपेक्टिंग दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन में कम। फिर उसके अलावा यहां से अगर और प्रिसाइजली बात करें तो हमारा हॉट वर्किंग और कोल्ड वर्किंग के पर एक क्वेश्चन आ सकता है जिसमें पॉइंट्स दिए रहेंगे एंड वी हैव टू आइडेंटिफाई और वी हैव टू मैच वेदर दे बिलोंग टू हॉट वर्किंग और कोल्ड वर्किंग, तो ये इतना एरिया हमारा प्रोडक्शन से कवर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, इसमें तो मैं कुछ बोलना नहीं चाहता, ठीक है, क्योंकि कुछ भी आ सकता है, इस पे बहुत ज्यादा डिस्कशन करना, एक बार वी आर एक्सपेक्टिंग कि एक सेंट्रॉइड पे मे बी एक क्वेश्चन आ सकता है, सेंट्रॉइड और सेंटर ऑफ ग्रेविटी पर यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, सेंट्रॉइड और सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, एंड एक सब्जेक्ट रह गया हमारा इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स तो छोड़ना ही नहीं है इस बार, मतलब हम लोग ने पीएचडी एंट्रेंसेस में भी देखा मैथ्स भर भर के पूछा गया है, तो कुछ टॉपिक्स है लाइक लिमिट्स, ठीक है, लिमिट्स अच्छे से कर लीजिएगा, फिर आपका डाइवर्जेंस हो गया, आपका कर्ल हो गया, इस पे क्वेश्चन कर लीजिएगा, फिर आपका एक क्वेश्चन आएगा कैलकुलेशन ऑफ एडजॉइंट, ठीक है, पूरा इनवर्स नहीं आएगा, एडजॉइंट पर एक क्वेश्चन हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, और न्यूटन रैप्सन, न्यूटन रैप्सन के साथ आप ट्रेपेजॉइडल वन थर्ड और ट्रेपेजॉइडल थ्री एट्थ रूल, ठीक है, सिम्पसन्स वन थर्ड होता है, ट्रेपेजॉइडल का रूल होता है, सिम्पसन्स वन थर्ड हो गया और सिम्पसन्स, ठीक है, ये वाले जो है क्वेश्चन इस पे हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, मैथ्स में जरूर आएगा, लिमिट्स अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है, डाइवर्जेंस कर्ल अच्छे से करके जाइएगा, और जो हम लोग निकालते हैं अपना वेक्टर जो निकालते हैं ना एंड गैप, जो वेक्टर निकालते हैं वेक्टर अपॉन इट्स मैग्नीट्यूड करके, तो उस तरीके से डायरेक्शनल, जो डायरेक्शनल डेरिवेटिव जो निकालते हैं इस पर आ सकता है, डायरेक्शनल डेरिवेटिव पे आ सकता है, और कंडीशन फॉर
डिपेंडेंसी, लीनियर डिपेंडेंसी एंड लीनियर इंडिपेंडेंसी ऑफ वेक्टर्स, ठीक है। स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट अगर जीरो हो गया तो लीनियरली इंडिपेंडेंट हो गए, नहीं हुआ तो लीनियरली डिपेंडेंट हो गए। तो इस पर क्वेश्चन हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारा जितना भी मैंने आपको एनालिसिस बताया, ये पिछले 10 दिन से मैं देख रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि क्या हो सकता है क्या हो सकता है। तो 10 दिन से मैंने इतना एनालाइज किया, तो आई होप कि आप लोगों को कुछ तो एटलीस्ट मदद मिली होगी और कुछ आप लोगों को मोटिवेशन भी मिलेगा। काफी दिनों बाद ये वीडियो आया है, तो इसको लाइक जरूर करिएगा और अपने फ्रेंड से शेयर भी करिएगा मैक्सिमम लोगों के साथ, ताकि उनको बेनिफिट मिल सके। और ये 2019 के लिए आप सबको ऑल द बेस्ट। हाउएवर एक बीच बीच में कुछ वीडियोस मैं लाता रहूंगा आपके मोटिवेशन के लिए, या क्या कॉमन गलतियां हो रही है बच्चों से, उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और हाँ, मुझे अनअकैडमी पर भी आप फॉलो कर लीजिए। थैंक यू सो मच।